हेलो गाइस, सो टुडे आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं ये एलईडी लाइट्स जो हमें रिसीव हुई है पेटीएम के थ्रू। मैंने परचेज करी है, ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। सो गाइस मैंने इसको पहले ही मतलब बॉक्स से निकाल लिया है। मैं बस अब इसे बबल रैप से निकालता हूँ एंड लेट्स सी हाउ दिस एलईडी लाइट लुक्स। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमने इसका बबल रैप उतार दिया है और ये हमें 2 पीस मिले हैं एलईडी लाइट के। सो आप देख रहे हो जैसे इसके बीच में कि वो है। सो अब इसके ऊपर क्या लिखा है मैं आपको कैमरा फोकस करके दिखाता हूँ, एक सेकेंड। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, ये कैमरा में क्लियर नहीं है बट इसके ऊपर इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट एंड नेम ऑफ द एक्सपोर्टर सेम एंड मैन्युफैक्चरिंग ईयर एमआरपी 150 रुपीज़ लिखी है। सो गाइस, ये लिखा है इसमें और ये 2 पीस है। तो मैं अभी आपको इसे ब्रेक करके दिखाता हूँ सील को। ओके गाइस, सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इन्हें अलग अलग कर लिया है और ये बड़ा ही कुछ स्टिकी सा था, ये अभी भी थोड़ा स्टिकी ही है। और गाइस लेट्स टेस्ट इट। तो ये लिया मैंने अपना पावर बैंक। सो गाइस, ये पावर बैंक के साथ हम इसको लगा के देखते हैं। गाइस एक सेकेंड लगा के और ये आप देख सकते हैं ये पावर बैंक है। मैं ये ब्लू वाली जो लाइट है इसे पावर बैंक में लगाता हूँ और फिर देखते हैं कितनी डार्क है और कितनी लाइट है। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं इसे लगाना इजी है बट वन हैंडेड इट्स डिफिकल्ट। सो इसे इस तरह प्लग इन करते हैं और ये ऑन। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी बहुत ही अच्छी और बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट है जो आप देख सकते हैं मेरे पावर बैंक से जल चुकी है। और मैं आपको एक अंधेरे कमरे में इसका एक प्रैक्टिकल ओवरव्यू देता हूँ। सो गाइस, ये है रूम विदाउट एनी लाइटिंग और ये है रूम आफ्टर दिस एलईडी लाइट, जैसे कि आप देख सकते हैं। एंड जी हाँ गाइज, मैं एक बात बताना भूल गया कि ये जो लाइट है OTG के थ्रू मोबाइल फ़ोन से भी वर्क कर सकती है, नहीं तो ये किसी भी नॉर्मल ट्रैवल अडेप्टर के साथ आप चला सकते हैं। ओके, थैंक यू।